मौलाना रूम रहा बयान करते हैं कि एक बच्चा जो था ना वो बड़ा हुआ माँ फौत होगी बाप उसके पास था एक वक़्त आया कि उसने शादी की अपनी पसंद पसंदगी और वो अपनी बीवी की हर बात मानता था माननी चाहिए अपनी शरीक हयात के साथ अच्छा रवैया होना चाहिए ये भी हज़ूर पाक सलाम की सुनत है लेकिन वहाँ पर मामला ये था कि वो बच्चा जो था वो अपनी बीवी की बात ज़्यादा मानता था इमरना रूम रहा तब ने इस हिकायत को दर्ज फ़रमाया कि वो बच्चा जो था अपनी बीवी की बात ज़्यादा मानता था एक दिन उसकी बीवी ने बोला कि आपके वाले साहब जो है ना वो बहुत बीमार हो चुके हैं मैं सारा दिन सफाई कर कर थक जाती हूँ घर में पत्थर लगा हुआ है मुझसे सफाई नहीं होती ये जगह जगह पर थूक डालते हैं खांसते रहते हैं रात को खांसते हैं बच्चों की नींद ख़राब होती है मैं उठ जाती हूँ तो ना ऐसा करके इस इनको ना वो उधर साइड पे जो एक पुराना कमरा है ना उधर इनको सुला के आ दूर सुला के हमारे घर में ना उठे जैसे हाँ जी आप देख लेना कि जैसे हम घर बनवाते ना तो उसमें एक होता है स्टोर रूम जिसमें कबाड़ पड़ा होता है स्टोर रूम तो वो औरत जो थी वो कहने लगी कि अपने बाप को ना उधर साइड वाले कमरे में सुला के जहाँ पर कोई ज़्यादा नहीं है तो वो बच्चा जो था वो संग दिल था सख्त दिल था उसने अब्बा को जा के कहा कि अब्बा ऐसे ऐसे मामला है आपकी नो माई, माई जो है ना वो ऐसे ऐसे कह रही है तो बाप जो था वो तो बाप था वो तो बच्चों से प्यार करता है उसने कहा बेटा अगर मेरे इधर से उठ जाने से उस कमरे में जाने से तुम्हारी नींद में खलल नहीं आती अगर तेरी बीवी परेशान नहीं होती खुशी मिलती है आपको तो बेटा मुझे ले चल वहाँ पर मुझे उस कमरे में सुला दे मैं अपनी बाकी ज़िंदगी उधर गुजार लूँगा मतलब मेरे बच्चों की नींद में खलल ना आए मेरे बच्चों के घर में लड़ाई ना हो मेरी वजह से इख्लाफा ना हो तो वो बच्चा जो था संग दिल फिर भी दिल ना पिघला बाप को लिया और उस स्टोर रूम जो बिल्कुल बेसुद बसुदा बे सा कमरा था जिस पर कोई जाता नहीं था उसमें जा कर अपने अब्बा को सुलाने लगा और एक कंबल दिया कि अब्बा ये कंबल ले लिया कर रात को तो उस बच्चे का ना छोटा बच्चा भी साथ था मतलब वो जो बूढ़ा बंदा था उसका पोता भी साथ आया था उसने जब देखा ना कि मेरा अब्बा मेरे दादा अबू के साथ ऐसे कर रहा वो सारा कुछ नोट कर रहा था वो जब कंबल दिया ना उसने अपने बाप को तो उस बूढ़े बंदे का पोता जो था उसने वो कंबल खींच लिया कंबल खींचने के बाद ना उसको पैरों के अंदर फंसा के उसके दो टुकड़े कर दिए तो उसका बाप उसको डांटने लगा कि बेटा घर में इतना नए कंबल पड़े हुए हैं तुझे मैं और दे देता ये क्या हरकत कर रहा है तू कि दादा अबू के कंबल को तूने दो टुकड़े कर दिया तो मुझे बताता मैं तुझे और ख़रीद के देता कहने लगा अब्बा मुझे ये नहीं कि घर में कंबल और पड़े हुए हैं बल्कि मैंने ये कंबल इसलिए दो टुकड़े किया है कि जैसे आज आप अपने बाप के साथ कर रहे हैं ना कल को जब मैं पढ़ाऊँगा ना मैं भी आपके साथ ऐसे करूँगा हजरत जी ये ना समझें कि आज अगर हम अपने माँ बाप के साथ इस तरह गुस्साखियाँ कर रहे हैं उनकी बेअदबी कर रहे हैं उनके नाफ़रमान होते जा रहे हैं तो हमारे बच्चे हमारे साथ नहीं करेंगे बल्कि हमारे बच्चे हमें देख रहे हैं वो हमसे सीख रहे हैं वो हम जो जो कर रहे हैं ना उनके जहन में बैठता जा रहा है कल को हमारे बच्चे भी हमारे साथ ऐसा करेंगे तुम क्या समझते हो कि अपने माँ बाप को दुखी इस दुनिया से भेज कर तुम सुकून में रह जाओगे अल्लाह ने हमें भी औलाद दिया हमारे बच्चे भी हमारे साथ फिर ऐसा करेंगे हज़रत और ये भी हकीकत है हज़रत जिसने माँ बाप को सताया ना हज़रत वो तो चाहे जितना मर्जी बड़ा हो जाए कभी बड़ा नहीं हो सकता जिसने माँ बाप की खिदमत नहीं की जो इस रहमत से महरूम रहा